तो हर हर महादेव। तो आज की हमारी जर्नी होने वाली थी दिल्ली टू बनारस। तो आज हम जिस ट्रेन से जा रहे हैं भाई उसका नाम है गरीब रथ, जो कि भाई दिल्ली के आनंद विहार से बनकर चलती है और जिसका नंबर होता है 22,542। और इसमें आपको टोटल 9 स्टेशन पड़ते हैं, जो कि आपके होते हैं मुरादाबाद, रायबरेली, बरेली, अमेठी, बेला देवी, भदोही, लखनऊ, फिर बनारस भाई, जिसका सफ़र होता है 14 घंटे का। और भाई इसके किलोमीटर होता है 782 किलोमीटर का सफ़र होता है। और भाई ये वीक में